बाद अभी आगे बढ़ता हूँ और स्नेकों को ढूंढता हूँ। ए यार, ए स्नेक आ गया, चलो इसको मारते हैं। अरे यार, छोड़ूंगा नहीं तेरे को। तुझे तो मैं ऐसा किल करूंगा कि 10 दिन के बाद ही उठेगा। ये लो, मारा गया। जल्दी से पूरे स्नेक को हम लोग खा लेते हैं। ये भी खा लेता हूँ। अपने स्नेक को बड़ा करने के लिए सारा स्नेक खाना होगा। ये क्या, यहाँ पर दो दो स्नेक आ गए। पहले इसे मारता हूँ। अरे यार, भाग रहा है, भाग रहा है। मुझसे बचकर कहाँ तक तू भागेगा, नहीं छोड़ूंगा। अरे दूसरा स्नेक एकदम सामने। पहले तो मैं इसे पकड़ लिया। ये स्नेक आ चुका है मेरे सर्कल में। अभी मजा आएगा इस वाले सांप का खोपड़ी तोड़ने में। आज नहीं छोड़ूंगा तुझे, तो मैं किल करके ही यहाँ से जाऊंगा। अरे ये अभी छोटा भी होता जा रहा है बीच सर्कल में। और